नमस्कार सभी को दोस्तों। हिंदी लव स्टोरी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो हमारी कहानी दो पल की थी, वो दियों की दास्तां भाग दो। रात गहरी होती जा रही थी, लेकिन उनके बीच जो मोहब्बत की लौ जल चुकी थी वो बुझने का नाम नहीं ले रही थी। हवाओं में हल्की सी ठंडक थी, मगर आशुतोष और नंदिता के बीच की गर्माहट ने हर एहसास को और गहरा कर दिया था। आशुतोष की उंगलियां अब भी नंदिता की उंगलियों से खेल रही थी, जैसे वो इस लम्हे में हमेशा के लिए कैद कर लेना चाहता हो। नंदिता की आंखों में मोहब्बत की नमी थी। आशुतोष ने उसके चेहरे को हल्के से छुआ, जैसे वो यकीन कर लेना चाहता हो कि ये कोई ख्वाब नहीं था। कभी सोचा नहीं था कि किसी के इस कदर मोहब्बत होगी, इतनी कि उसकी हर सांस में अपना नाम सुनाई देने लगे। अगर तुम मेरी सांसों में हो आशुतोष, तो क्या मैं तुम्हारी हर धड़कन में हूँ। आशुतोष ने बिना कुछ कहे उसका हाथ अपने सीने पर रख दिया। महसूस करो नंदिता ने, ये धड़कन सिर्फ तुम्हारे नाम की है। नंदिता ने अपनी उंगलियां हल्के से उसके दिल पर टिका दी। उसकी आंखों में हल्का सा डर था, एक अनजाना सा एहसास। अगर मैं कभी तुम्हारी जिंदगी से दूर चली जाऊं तो। आशुतोष ने झट से उसके होठों पर अपनी उंगलियां रख दी। ऐसा मत कहो नंदिता, मेरी जिंदगी तुमसे शुरू होती है और तुम्ही से खत्म होगी। तुम मेरी हो हमेशा के लिए। उसकी आवाज में एक गहरी सच्चाई थी, एक वादा जिसे न तो वक्त तोड़ सकता था, न ही तकदीर। नंदिता ने धीरे से अपनी पलकें बंद कर ली और उसके सीने से लग गई। आशुतोष, उसने धीरे से कहा। आशुतोष ने हल्की सी मुस्कान के साथ उसकी ओर देखा। कभी सोचा है कि अगर हम यूं ही बैठे रहें, बिना कुछ कहें, बस एक दूसरे को महसूस करें, तो वक्त ठहर सकता है। अगर तुम मेरे साथ हो तो मुझे वक्त के रुकने की कोई जरूरत नहीं। मैं हर लम्हा जी सकता हूँ, सिर्फ तुम्हारे साथ। नंदिता के होठों पर हल्की सी मुस्कान आ गई, मगर उसकी आंखों में हल्की सी नमी थी, क्योंकि लग रहा था जैसे हम किसी खूबसूरत सपने में हैं जो कभी भी टूट सकता है। आशुतोष ने उसकी आंखों में देखा और जाकर कहा, अगर ये सपना है तो मैं इसे कभी टूटने नहीं दूंगा नंदिता। उसने नंदिता का हाथ अपने दिल पर रख लिया। ये धड़कन जब तक चलेगी, जब तक सिर्फ तुम्हारे नाम की होगी। नंदिता ने हल्की सी सिहरन महसूस की। उसकी सांसें तेज हो गई। धीरे धीरे उसकी आंखों में एक आंसू टपका, मगर आशुतोष ने उसे अपनी उंगलियों से थाम लिया। ये आंसू क्यों नंदिता? नंदिता ने उसकी आंखों में देखकर कहा, क्योंकि मैंने आज पहली बार जाना कि किसी की मोहब्बत में इस कदर डूबना क्या होता है। तो डूब जाओ नंदिता, उसने धीमे से कहा। आशुतोष ने उसका माथा चूमा। तुम्हें पता है नंदिता? नंदिता क्या? मैंने हमेशा सोचा था कि मेरी मोहब्बत बस किताबों और कहानियों तक ही अच्छी लगती है, लेकिन तुमने मुझे सिखाया इसे महसूस करना कितना खूबसूरत होता है। नंदिता ने हल्की सी मुस्कान के साथ कहा, और तुमने मुझे सिखाया कि किसी के प्यार में खुद को खो देना भी कितना सुकून भरा होता है। नंदिता ने हल्के से अपनी आंखें बंद कर ली और अगले ही पल उसने अपनी बाहें आशुतोष के गले में डाल दी। आशुतोष ने धीरे से उसे अपनी बाहों में भर लिया। आशुतोष ने उसकी कमर को हल्के से थाम रखा था, जैसे वो उसे खुद से जुदा नहीं करना चाहता था। नंदिता, क्या तुमने कभी सोचा था कि हम इस मोड़ तक पहुंचेंगे? नंदिता ने हल्की मुस्कान के साथ अपनी उंगलियां उसकी हथेली में फेरते हुए कहा, सोचा था, पर यकीन नहीं था कि ये ख्वाब कभी सच हो पाएगा। आशुतोष ने उसके बालों को हल्के से छूते हुए कहा, अब जो सच हो चुका है, क्या उसे कभी बदलना चाहोगी? नंदिता ने उसकी आंखों में झांका। अगर तुम मेरी पनाह बने रहोगे तो मैं इस सच को हमेशा जीना चाहूंगी। आशुतोष ने धीरे से उसका हाथ अपने सीने पर रखा। और ये धड़कन सिर्फ तुम्हारे नाम से चलती है नंदिता। जब तक ये धड़क रही है, तब तक मैं तुम्हारी पनाह में हूँ। नंदिता की आंखों में हल्की सी नमी आ गई, मगर इस बात में वो खुशी के आंसू थे। नंदिता ने हल्के से सिर उठाया। उसकी आंखों में गहरी चमक थी। मैं लम्हा नहीं बनना चाहती आशुतोष, मैं तुम्हारी हर सुबह, हर शाम, हर रात बनना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि जब भी तुम सांस लो, उसमें मेरा एहसास हो। आशुतोष ने उसकी बात सुनकर हल्की सी मुस्कान के साथ उसकी उंगलियों को अपने होठों से छू लिया। फिर ये तय रहा, अब ये मेरी हर सांस तुम्हारी होगी और तुम्हारा हर एहसास मेरा। नंदिता ने हल्के से उसकी बाहों में खुद को और कस लिया। तुम्हारे बिना अब मैं अधूरी हूँ आशुतोष। उसके बिना कोई और सवाल उसे अपने सीने से लगा लिया। उसे लम्हे में जैसे पूरा जहां थम गया। पता है नंदिता, जब तुम मेरे पास होती हो तो लगता है जैसे पूरी कायनात सिर्फ हमें देखने के लिए ठहर गई हो। नंदिता ने हल्की सी मुस्कान के साथ उसकी शर्ट
की सिलवटों को ठीक करते हुए कहा। और जब तुम मेरे पास होते हो तो लगता है जैसे दुनिया में हर चीज़ अपनी जगह पर है। अगर तुम मेरी हर सुबह बन सकते हो तो मैं तुम्हारी हर रात बन जाऊंगी। आशुतोष तो फिर ये तय रहा। अब न कोई दूरी न कोई इंतजार। अब हमें हमेशा के साथी हैं। नलिता, ये रात कभी ख़त्म नहीं होती तो कितना अच्छा होता है ना। आशुतोष, अगर रात ख़त्म नहीं होती तो ये सुहानी सुबह भी नहीं आती। नंदिता, और ये सुबह हमारे लिए क्या लाएगी? आशुतोष ने उसके चेहरे को अपनी उंगलियों में लिया और गहरी नज़रों से देखा। एक नया सफ़र, एक नई कहानी और एक नई मोहब्बत जो अब हम रोज गहरी होती जाएगी। अगर मैं इस सफ़र में भटक गई तो आशुतोष, मैं तुम्हारी मंजिल बन जाऊंगा। नंदिता की आंखों में खुशी के आंसू थे। आशुतोष के चेहरे पर हल्की मुस्कान आ गई। उसने धीरे से नंदिता को अपनी बाहों में समेट लिया। दूर मंदिर की घंटियों की आवाज आ रही थी, जैसे कायनात भी इसके मिलन को आशीर्वाद दे रही हो। और उसी पर सूरज की किरणें भी तेज हो गई। आशुतोष ने नंदिता की उंगलियों को हल्के से थामते हुए उसकी आंखों में झांका। अब जब तुमने मेरे साथ चलने का फैसला कर ही लिया है तो एक रस्म भी निभानी होगी। नंदिता, कौन सी रस्म? आशुतोष ने एक गहरी सांस ली, फिर अपनी जेब से एक लाल धागा निकाला। इस धागे को तुम्हारी कलाई पर बांधूंगा। नंदिता, ये कोई महंगा गहना नहीं, लेकिन इससे की गई सौगंध जिंदगी भर निशान निभानी होगी। नंदिता ने अपनी कलाई आगे बढ़ा दी। आशुतोष ने धीरे से वो लाल धागा उसकी कलाई पर बांध दिया और कहा, इस धागे के साथ मैं ये वचन देता हूँ कि मेरी मोहब्बत तुमसे कभी कम नहीं होगी। कोई आंधी आए या तूफान, मैं हमेशा तुम्हारे साथ खड़ा रहूंगा। नंदिता ने अपनी दूसरी हथेली उसकी हथेली पर रखी और कहा, मैं भी वचन देती हूँ आशुतोष, इस धागे की डोर की तरह हमारी मोहब्बत कभी कमजोर नहीं पड़ेगी। मैं तुम्हारे हर सुख दुख में तुम्हारे साथ रहूंगी। हवा में एक अजीब सी मिठास घुल गई थी। आशुतोष, अब ये धागा हमारी मोहब्बत की पहली निशानी बन गया है। नंदिता, और ये पहली निशानी कभी नहीं टूटेगी। नंदिता, क्या ये वाकई में हमेशा के लिए रहेगा? आशुतोष ने उसकी उंगलियों को अपनी हथेलियों में कसकर पकड़ लिया। जब तक ये धड़कन चल रही है तब तक ये वादा भी रहेगा। नंदिता, और मैं चाहता हूँ कि हमारी मोहब्बत की पहली बारिश में तुम इस धागे को अपने हाथ से खोलो, ताकि आसमान भी इस वादे का गवाह बन सके। नंदिता मुस्कुराती, तो फिर मैं इंतजार करूंगी उस पहली बारिश का, जब मेरे हाथों से ये धागा खुलेगा और हमारी मोहब्बत आसमान की तरह हर बूंद में समा जाएगी। आशुतोष ने धीरे से उसके चेहरे पर आई लटों को हटाया और कहा, उस दिन मैं तुम्हें अपनी बाहों में समेट लूंगा और तुम्हें इस कसम को दोहराना होगा, नंदिता, कि ये इश्क कभी खत्म न होगा, न ही कभी पूछेगा। नंदिता ने हल्की मुस्कान के साथ सिर हिलाया। ये इश्क हमेशा वैसा ही रहेगा जैसा इस पहली सुबह में है, एकदम खूबसूरत, एकदम सच्चा। आशुतोष ने अपनी उंगलियां उसकी हथेलियों पर फेरते हुए कहा, तो फिर अब से हम पहली बारिश का इंतजार करेंगे, जब ये आसमान भी हमारी मोहब्बत पर अपनी मोहर लगा देगा। नंदिता बालकनी में खड़ी थी, उसकी आंखें दूर आसमान में टिकी हुई थी। क्या ये वही बारिश है जिसका वादा किया था? उसने खुद से पूछा। ठीक उसी पल एक बूंद उसके गाल पर गिरी, पहली बारिश की पहली छुअन। तभी से पीछे से आशुतोष की आवाज आई, तुम्हें पहली बारिश का इंतजार था ना? नंदिता ने पलट कर देखा। आशुतोष उसके सामने खड़ा था, आंखों में वही मोहब्बत लिए हुए जो उस सुबह उसने वादा किया था। बारिश की बूंदें अब तेजी से गिरने लगी थी। आशुतोष ने धीरे से नंदिता की कलाई पकड़ी। वो धागा अब भी बंधा हुआ था, वही धागा जिसे इस बारिश में खोलने का वादा किया था। अब इसे खोल दो नंदिता, जैसा कहा था। आसमान भी इसका गवाह बनेगा। नंदिता की उंगलियां अब हल्की हल्की कांप रही थी। उसने धीरे से अपनी कलाई उठाई और इस धागे को थाम लिया। उसने धीरे धीरे उस धागे को गिरा खोली और जैसे वो धागा उसकी कलाई से अलग हुआ, तेज बारिश होने लगी। आशुतोष ने उसकी हथेलियां अपने हाथ में कस ली। अब ये धागा नहीं, ये बारिश हमारी निशानी होगी। नंदिता, जब भी प्यार की बारिश होगी तुम्हें मेरा प्यार महसूस होगा। नंदिता ने उसकी हल्की मुस्कान के साथ उसके बाहों में सिर रख दिया। आशुतोष, ये बारिश सिर्फ हमारे लिए आई है ताकि हम इसे अपनी मोहब्बत की पहली निशानी बना सके। नंदिता ने अपनी पलकों को हल्का सा चिपकाया। उसकी आंखों में खुशी और प्यार के आंसू आपस में घुल चुके थे, जैसे ये बारिश उनकी मोहब्बत का हिस्सा बन गई हो। आशुतोष ने धीरे से उसकी गीली लटों को हटाया और उसने
चेहरे पर उंगलियां फिराई। आज मुझे एक और वादा चाहिए नंदिता, उसकी गहरी आवाज में कहा। नंदिता, अब कौन सा वादा? आशुतोष ने उसका हाथ अपने सीने पर रख दिया, जहां उसकी धड़कनें बारिश की बूंदों से भी तेज होती। वादा करो, चाहे किसी भी दूरियां आए, चाहे कितना भी इम्तिहान हो, ये इश्क कभी कम नहीं होगा। नंदिता, मैं वादा करती हूँ आशुतोष, ये इश्क हमेशा इसी बारिश की तरह बरसता रहेगा। हम कितने भी दूर क्यों न हो, हमारी मोहब्बत की यह बारिश हमें हमेशा करीब लाएगी। आशुतोष ने उसकी हथेलियों को चूमा। अब ये बारिश हमारी है नंदिता। हर बार जब ये घटाएं छाएंगी, हम एक दूसरे को और भी करीब महसूस करेंगे। नंदिता ने अपनी आंखें बंद कर ली और इस पहली बारिश की हर बूंद को अपनी रूह तक महसूस किया। ये रात सिर्फ हमारी है नंदिता, उसने उसकी आंखों में झांकते हुए कहा। नंदिता, तो फिर इसे सिर्फ हमारी रहने दो। आशुतोष ने उसकी सांसों को अपने एहसास में भर लिया। तुम्हें ठंड लग रही है नंदिता? अगर तुम्हारी बाहों में रहूंगी तो ठंड नहीं लगेगी। आशुतोष की आंखों में प्यार उमड़ आया। उसने बिना कुछ कहे उसे अपनी बाहों में भर लिया, जैसे उसकी हर धड़कन को अपने दिल में समेट लेना चाहता हो। अब ये रात सिर्फ हमारी है नंदिता, इसमें कोई दूरी नहीं होगी और कोई फासला नहीं। नंदिता ने धीरे से अपनी आंखें बंद कर ली और उसकी गर्म सांसों को अपने चेहरे पर महसूस किया। अगर ये रात हमारी है तो इसे हमारे ही रहने दो। उसकी आवाज़ हल्की थी, मगर उसमें बसी मोहब्बत किसी भी सौगंध से ज़्यादा सच्ची थी। आशुतोष, मैं तुम्हें पूरी जिंदगी ऐसे ही बाहों में रखना चाहता हूँ। नंदिता। सुबह की हल्की किरणें जब खिड़की के अंदर आई तो वो नरम रोशनी नंदिता के चेहरे पर पड़ी। आशुतोष ने करवट ली और उसकी ओर देखा। उसने भीगे हुए बालें सूख चुके थे, लेकिन उसमें अब भी बारिश की हल्की सी महक थी। सुबह हो गई है? नंदा ने धीरे से पूछा। आशुतोष ने मुस्कुराकर उसके हाथों को थामा। हाँ, मगर ये सिर्फ एक सुबह नहीं, ये हमारी पहली सुबह है, जिसमें सिर्फ इश्क है, बिना किसी फासले के। नंदा की आंखों में नमी थी, मगर वो खुशी की थी। काश ये सुबह कभी खत्म न हो। उसने धीरे से कहा। आशुतोष, जब तक हम साथ हैं, हर सुबह हमारी होगी। नंदिता, क्या सच में? आशुतोष ने उसकी धड़कने हथेलियों में नंदा के सीने पर रखा, जहाँ उसकी धड़कन तेज हो रही थी। ये सुन रही हो, मेरी हर धड़कन तुम्हारा नाम ले रही है। नंदिता ने सिर झुकाया और धीरे से कहा, अगर तुम्हारी धड़कनें मेरा नाम ले रही हैं तो मेरी सांस सिर्फ तुम्हारे लिए चल रही है। आशुतोष, तो फिर ये धड़कनें और सांसें कभी अलग नहीं होंगी नंदिता। अब ये इश्क हमेशा जिंदा रहेगा, हमारे हर लम्हे में। नंदिता ने अपनी पलकों को बंद कर लिया। हाँ आशुतोष, अब ये इश्क हमेशा जिंदा रहेगा। अगर ये लम्हा कभी खत्म होने लगा तो मैं हर रोज इसे फिर से जीऊंगा। जब तक मेरी सांसें हैं नंदिता, ये इश्क भी रहेगा। नंदिता, तो एक सौगंध और लो। आशुतोष की हमारी मोहब्बत कभी किसी फासले का शिकार नहीं होगी, चाहे कैसे भी हालात हों। आशुतोष, मैं कसम खाता हूँ नंदिता, ये इश्क कभी कमजोर नहीं पड़ेगा। मेरी धड़कनें जब तक चल रही हैं, ये मोहब्बत भी जिंदा रहेगी। नंदिता, अब चाहे वक्त बदले, दुनिया बदले, मगर हमारा प्यार यूं ही बना रहेगा, है ना आशुतोष? हमारी मोहब्बत इस दुनिया से बड़ी है नंदिता, ये कभी नहीं बदलेगी, न कभी मरेगी। एक दिन आशुतोष ने नंदिता को छत पर बुलाया। आसमान में ढलता हुआ सूरज एक सुनहरा नजारा बना रहा था। ठंडी हवा उसके चारों ओर घुमड़ रही थी, जैसे उनकी मोहब्बत एक नया गीत गा रही हो। नंदिता ने मुस्कुराते हुए कहा, आज मुझे यहाँ क्यों बुलाया? आशुतोष ने उसकी आंखों में गहराया और झांका और धीरे से कहा, क्योंकि आज हमारी मोहब्बत को एक नया नाम देने का दिन है। नंदिता कुछ समझ नहीं पाई। तभी आशुतोष ने जेब से एक छोटी सी डिब्बी निकाली और घुटनों के बल बैठ गया। नंदिता, जब पहली बार तुम्हें देखा था, तभी तुम्हारी आंखों में खो गया था। जब पहली बार तुम्हारा नाम लिया, तभी तुम्हारा अपना हो गया था। और अब जब पहली बारिश में तुम्हें बाहों में लिया, तभी तुम्हारी मोहब्बत मेरी जिंदगी बन गई थी। क्या तुम अब हमेशा के लिए मेरी बनोगी? नंदिता की आंखों में आंसू छलक आए। मैं तो उसी दिन तुम्हारी थी हो गई थी आशुतोष, जब पहली बार तुमने मेरा नाम लिया था। उसने कांपते हुए हाथों से आशुतोष की ओर अपना हाथ बढ़ाया और आशुतोष ने प्यार से उसकी उंगली में रिंग पहना दी। फिर अचानक बारिश की पहली बूंद उनके चेहरे पर गिरी। देखो, ये बारिश भी हमारी मोहब्बत को सलाम कर रही है, आशुतोष ने मुस्कुराते हुए कहा। नंदिता ने उसकी बाहों में समाते हुए कहा, ये सिर्फ बारिश नहीं, ये हमारी मोहब्बत की सौगंध है। बारिश तेज हो गई और उनके इश्क की ये दास्तां हमेशा के लिए मुकम्मल हो गई।
तो दोस्तों कैसी लगी है आपको हमारी कहानी? कमेंट में ज़रूर बताना। अब मिलते हैं एक नई कहानी लेकर के, तब तक के लिए सभी को नमस्कार। थैंक्स फॉर वॉचिंग।